छिपकली रिंग को बचाने के लिए बिरयानी में जंप कर दिया था। साला छिपकली सब कुछ बर्बाद करते हुए अपने टंग को एक मूर्ति में छपका लेता है। ये दीवार टूटती क्यों नहीं है? इधर हॉर्स रिंग को पकड़ने के लिए सारे क्लोथ्स स्टोर को तहस नहस करते हुए लड़कियों का शोज अपने चारों पैर में पहन लेती है। इतनी सुंदर लड़की को देखकर एक घोड़ा इसको पटाने आ जाता है। फीमेल हॉर्स घोड़े को भागकर रिंग पकड़ने में लग जाती है, लेकिन छिपकली अपने टंग को छोड़ने के चक्कर में आदमी अनबैलेंस हो गया, जिससे स्टैचू। फीमेल हॉर्स आसमान के ऊंचाई में उड़ते हुए 4 चक्का पर गिरती है। फिर से हाथ धोकर रिंग के पीछे पड़ गई, लेकिन छिपकली बिना जान जीव के दौड़ा रहा था कि तभी रिंग लड़की की टॉय में फंसकर उड़ने लगा। साला छिपकली इधर देखता है तो इसकी आंखें फटी की फटी रह गई, क्योंकि रिंग अब स्मान के मजे लेने वाला था। लेकिन छिपकली फिर भी हार नहीं मानता। आकर देखा तो इसको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था। हे प्रभु! पर सारे टॉय ऊपर जाने वाले थे। इधर पर हॉर्स रिंग को पकड़ लेती है, लेकिन आगे मक्खी अपने 7वें जन्म का बदला लेने के लिए गाय का खून चूसने बैठती है। अरे मुझे चक्कर आने लगा। साले को छोड़ूंगा नहीं। अच्छा, मक्खी अपना डंक बतख में चुभाने की कोशिश करता है तो बतख हे प्रभु! साली खुद से अपनी खेबड़ी भी लाल कर लेती है, लेकिन बतख का पेट फिर भी नहीं भरता तो वह बतख को अंधा करके चली जाती है। होल से कोई बाहर नहीं निकला तो वह अंदर चेक करने चला गया। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। साले के सिर में दर्द होने लगा था। मक्खी जल्दी से एक खंभे पर बैठ गई। हम संतोष पागल नहीं। मक्खी को इतना बोलकर अपने काम पर लग जाता है। मक्खी दूध के अंदर जा चुका था और बतख सभी चीज को अच्छे से चेकिंग करता है। हे प्रभु! साले बतख को तो इसकी हंसी ही नहीं देखी जाती और अपने गाय का सारा दूध इन्वेस्ट करने लगता है, जिसके कारण मक्खी का हालचाल बेकार हो जाता है। तो मक्खी भी फैसला कर बहुत बुरे लग रहे। तौबा तौबा। ये क्या है? ए साला डॉग इतना हरामी है कि खुद ही देख लो। फिर ये हरामी उस डॉग को मारने के लिए प्रोफेशनल डिस्क्लिप लाइन बनाता है और जल्दी से अपना हथियार निकालकर उसके घर के यहाँ पहुँच जाता है, लेकिन वो डॉग तो पीछे से आ रहा था। अरे जिसका एक हाथ मदद के लिए हमेशा खड़ा है, तो आओ जान अपनी पेट की डाली जैसी झुकी गर्दन को सीधा करो और शुरू करते हैं बिना किसी साले को सुनाकर सोने के लिए अपने थिएटर रूम में जाता है, लेकिन यहाँ भी इसको दिन नहीं आती तो फिर से डॉग को सुनाकर जाता है। हम संतोष पागल नहीं। कुत्ता है तो कुत्ता। साले को फिर से सुनाकर इतना जोर से दरवाजे को बंद करता है कि टेबल पर रखे लाइट भी नीचे गिरने लगता है, तो डॉग कैसे भी करके बचा लेता है। इसमें भालू का माल की फोटो थी। क्या माल है यार। साला डॉग